मटका वर्सेस फ्रिज। मेरा आविष्कार 1981 को हुआ था। मेरा आविष्कार तुम सोच भी नहीं सकते। जो मटका का पानी पीता है वो लाइक करे। मैं मटका लिखे। जो फ्रिज का पानी पीता है सब्सक्राइब करे और कमेंट में फ्रिज लिखे। मैं घड़े से ज़्यादा पानी को ठंडा रख सकता हूँ। साथ ही मैं बर्फ़ भी जमा सकता हूँ। भले ही मैं पानी को ठंडा नहीं करता हूँ, परंतु मेरा स्वाद हटके होता है। मैं पानी को ठंडा करने के साथ साथ भोजन को भी फ्रेश सकता हूँ। मुझे खरीदने के लिए देने पड़ेंगे आपको 15,000 रुपये। वही मुझे खरीदने के लिए देने पड़ेंगे आपको 100 रुपये। फ्रिज के पानी से क्या क्या बीमारियाँ होती है कमेंट में बताएं।